हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। वेलकम टू माय चैनल नव संधू। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बच्चों का सिरप बनाना सिखाऊंगी, वो भी इन दो चीज़ों से जो हमारे घर में मिलती हैं आसानी से। एक है हनी, मैं डाबर का हनी यूज़ करती हूँ, और दूसरा है अदरक जो हर घर में होता है। फ्रेंड्स आप फ्रेंड्स सबसे पहले हमने अदरक को छीलकर उसे थोड़ा सा पीसकर कूटकर उसे पानी में बॉयल करना है। पानी में बॉयल करने के बाद जब उसका असर सारा पानी में चले जाएगा तो उस पानी को छान लेना है हमने। छानने के बाद उसमें हमने 1 चम्मच हनी मिलाना है। हनी मिलाने के बाद अगर वो पानी ज़्यादा गर्म है तो आप उसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दें। जब वो थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो फ्रेंड्स वो पानी पीजिए, उससे आपका गला और आपकी कफ ज़रूर ठीक होगी। फ्रेंड्स, मैं अपने बेटे को भी यही सिरप देती हूँ, मैं उससे कोई दवाई नहीं देती। दवाई से साइड इफ़ेक्ट्स काफ़ी होते हैं, गला ठीक नहीं होता। आप ये अगर ये वाला सिरप अपने बच्चों को आप भी पिएंगे, ये सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है, बड़ों के भी लिए है। अगर आप इन दो चीज़ों से अपना सिरप बनाकर आप पिएंगे, अपने बच्चों को देंगे, तो आपको ज़रूर लाभ होगा। फ्रेंड्स, आप एक बार ये पीकर देखें। अगर आपके बच्चे को खांसी, अगर गला ख़राब नहीं है, आपका भी नहीं है, आप वैसे भी इसे पी सकते हैं, उससे भी आपका गला और आपको खांसी जुकाम नहीं होगा। फ्रेंड्स, आप इसे छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, उन्हें चम्मच के साथ पिला सकते हैं। बस इतना ध्यान रखना है कि अदरक को अच्छी तरह बॉईल करें कि उसका असर सारा पानी में चला जाए, और उसके बाद उसमें हनी मिलाना है। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे टिप्स लेके आपके पास हाज़िर होंगी। ओके फ्रेंड्स, सी यू, बाय।